आज चल नमस्ते। सरोकार मंच पे हम वरिष्ठ जन कवि जवाहरलाल जलज जी की कुछ कविताएं सुनेंगे और तय करते हैं कि वो अपनी कुछ सर्वद रचनाएं हमको जरूर सुनाए। तो सर आपसे विशेष आग्रह है। जी जी तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रिय भाई देवेंद्र जोशी जी, जो जन सरोकार मंच कंक राजस्थान के माध्यम से पूरे देश में बहुत बड़े अच्छे से अच्छे रचनाकारों को, वरिष्ठ रचनाकारों को, सब प्रकार के रचनाकारों को, सब प्रकार की विधाओं को समेटते हुए वे इस मंच के माध्यम से साहित्य का बड़ा उपकार कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं उनको हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूँ। उन्होंने मुझे भी इसके पहले भी और आज भी उन्होंने ऐसा सुअवसर जुटाया, मैं अपनी कुछ कविताएं आप तक पहुंचा सकूं। मुझे उनका उनकी इच्छा को भी पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कविता के जो शिल्प हैं, कविता या गद्य गद्यात्मक रूप में प्रस्तुत की जाने वाली कविता या स्वरबद्ध कविता, ये सब प्रकार की विधाएं साहित्य की होती हैं। उन्होंने इच्छा प्रकट की तो उनकी इच्छा का और अनुरोध का पूरी तरह से सम्मान करता हुआ मैं पहले तो कुछ स्वरबद्ध कविताएं चार चार पंक्तियों में या छोटे रूप में प्रस्तुत करना चाहूंगा। उसके अनंतर फिर गद्य शिल्प की कविताएं आपके सेवा में अर्पित करूंगा। समय समर्पित करता हूँ। आपकी पंक्तियां आपके लिए सभी सुधी श्रोताओं और साहित्य के प्रेमियों साहित्यकारों सबका आशीष भी चाहूंगा इन कविताओं की प्रस्तुति के लिए। प्रस्तुत है ये पंक्तियां। भगवान आदमी को, भगवान आदमी को सच राह पर चला दे, भगवान आदमी को सच राह पर चला दे, इंसानियत जगा दे, इंसानियत जगा दे, हैवानियत सुला दे, सद्भाव की बदरिया बरसे जगह जगह पर, सद्भाव की बदरिया पर से जगह जगह पर, प्यासी रहे न धरती मन के जल खिला दे, भगवान आदमी को सच राह पर चला दे, जो और मौजूदा, क्योंकि रस की बात या रसवत्ता की बात करने की बात कही गई है, गीत विधा में रसवत्ता का संचार अधिक होता है,
ये पंक्तियां अर्पित कर रहा हूं। पत्थर के मुल्क में मैं रस खान ढूंढता हूँ, पत्थर के मुल्क में मैं रस खान ढूंढता हूँ, हैवान के मकाम इंसान ढूंढता हूँ, मत भेद हो न हिंदू मुस्लिमों ईसाई सिख में, मत भेद हो न हिंदू मुस्लिमों ईसाई सिख में, बस एक ही सभी का भगवान ढूंढता हूँ, बस एक ही सभी का भगवान ढूंढता हूँ, जो इष्ट से मिला दे वह राग चाहता हूँ, जो पाप पुर जला दे वह आग चाहता हूँ, काजल की कोठरी में है बास मगर फिर भी, काजल की कोठरी में है बास मगर फिर भी, मैं जिंदगी की चादर बेदाग चाहता हूँ, कबीर की तरह ज्यों की त्यों धर दीनी जदरिया, काजल की कोठरी में है बास मगर फिर भी, मैं जिंदगी चादर बेदाग चाहता हूँ, कुछ और नहीं जग का बस प्यार चाहता हूँ, सबकी सहज कृपा का आधार चाहता हूँ, नित मौसमी बहारे, और ये कविता है दो लाइन, नित मौसमी बहारे ठहरे विचारों वन में, नित मौसमी बहारे ठहरे विचारों वन में, हर वृक्ष सर्जना का फलदार चाहता हूँ, धन की न दौलत की खान चाहता हूँ, न स्वर्ग हेतु स्वर्णिम सोपान चाहता हूँ, यदि दे सको मुझे तो बस यही एक देना, सब दुखी आंसुओं का ही दान चाहता हूँ, न जीत चाहता हूँ न हार चाहता हूँ, न यश का न अपयश का द्वार चाहता हूँ, यदि दे सको मुझे तो वरदान अभय का दो, यदि दे सको मुझे तो वरदान
अभय का दो। मैं जिंदगी तनिक नहीं उधार चाहता हूँ, न जीत चाहता हूँ न हार चाहता हूँ। और कुछ पंक्तियां मैं चार चार लाइनों की बात है, लेकिन इसमें प्रश्न भी आपके सामने है और उन्हीं चार पंक्तियों के अंदर उसका जवाब भी मिल जाता है कि हमें ये क्यों ऐसी विसंगतियां हो रही हैं। चाहतों के किले आज क्यों ढह रहे, ये सवाल है। चाहतों के किले आज क्यों ढह रहे, दोस्ती के शहर यार क्यों दह रहे। अब ये सवाल हो गया, उसका जवाब है कि क्यों ऐसा हो रहा है। साथ किरदार का हाथ दिलदार का, साथ किरदार का हाथ दिलदार का, अब न तुम गह रहे अब न हम गह रहे। कौन है जो हवा में जहर खोलते, कौन है जो हवा में जहर घोलते, घोर अन्याय को न्याय से तोलते, अब गलत को गलत बोलने के लिए, अब गलत को गलत बोलने के लिए मुख न तुम खोलते मुख न हम खोलते। प्यार का ताज तुम और हम मढ़ रहे, मूर्ति मुमताज की रोज ही गढ़ रहे। और ये पंक्तियां विशेष आपका ध्यान चाहूंगा। प्यार का ताज तुम और हम मढ़ रहे, मूर्ति मुमताज की रोज ही गढ़ रहे, पर इबारत सही प्यार की जो लिखी, पर इबारत सही प्यार की जो लिखी, सच न तुम पढ़ रहे सच न हम पढ़ रहे, तो फिर मेल कैसा दिलों से न दिल मिल रहे। आशिकी के नहीं पंख कुछ हिल रहे, प्यार की झील में नव जलज की तरह नित न तुम खिल रहे नित न हम खिल रहे। ये पंक्तियां चार चार पंक्तियों को प्रस्तुत किया मैंने, और एक गीत का फार्म में आठ सात आठ लाइन की है, वो भी मैं आपको सुना रहा हूँ। मैं न दूँ सृजन का बहता सदा रहूंगा, मैं न दूँ सृजन का बहता सदा रहूंगा,
भूखी व्यथा कथा को कहता सदा रहूंगा, मुझको नहीं किसी की है राह की जरूरत, मुझको नहीं किसी की है राह की जरूरत, अपना सुपंथ खुद मैं गढ़ता सदा रहूंगा, मैं न दुहूं सृजन का बहता सदा रहूंगा, चाहे पहाड़ दर दर अवरोध बन अड़े नित, चाहे पहाड़ दर दर अवरोध बन अड़े नित, हर हाल लक्ष्य तक मैं बढ़ता सदा रहूंगा, मैं न दुहूं सृजन का बहता सदा रहूंगा, भूखी व्यथा कथा को कहता सदा रहूंगा, मैं सूख नहीं सकता रविताप से कभी भी, मैं सूख नहीं सकता रविताप से कभी भी, नित प्यास हर किसी की हरता सदा रहूंगा, मैं न दुहूं सृजन का बहता सदा रहूंगा, मैंने कभी किसी से भी भेद नहीं माना, मैंने कभी किसी से कुछ भेद नहीं माना, सबके लिए बताऊं बटता सदा रहूंगा, मैं न दुहूं सृजन का बहता सदा रहूंगा, भूखी व्यथा कथा को कहता सदा रहूंगा, मिट पाएगा न कोई भी जलज चेतना का, मिट पाएगा न कोई भी जलज चेतना का, नव सृजन का सरोवर भरता सदा रहूंगा, मैं न दुहूं सृजन का बहता सदा रहूंगा, भूखी व्यथा कथा को कहता सदा रहूंगा, ये